الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم بزرگوں اور دوستو اللہ رب العزت کا بے حد احسان فضل اور کرم ہوا کہ اس نے ہمیں اور آپ کو یہاں جمع فرمایا اور کچھ کہنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائی دعا کریں کہ اللہ رب العزت ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو باتیں کہی جائیں ابھی میں نے قرآن کریم کی ایک آیت کا حصہ پڑھا ہے اس میں اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو آمنوا باللہ ورسولہ اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ یہ آیت ایک عجیب سی آیت ہے کیونکہ اس آیت کے اندر مسلمانوں کو خطاب کیا گیا ہے مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ کہ اے ایمان والو ایمان لے آؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ یا ایھا الذین کفروا اے کافروں ایمان لے آؤ اور یہ بھی نہیں کہا جا رہا ہے کہ یا ایھا الذین نافقوا اے منافقوں ایمان لے آؤ اور یہ بھی نہیں کہا جا رہا ہے کہ یا ایھا الذین اشرکوا کہ اے مشرکوں ایمان لے آؤ بلکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ کہ اے ایمان والو ایمان لے آؤ اللہ پر اس کے رسول پر تو دوسری مرتبہ ایمان لانے کا کیا مطلب ہے جب ایمان والے ہم پہلے سے ہیں تو ایمان لانے کا کیا مطلب ہے دوبارہ ایمان لایا جائے تو مفسرین نے اس کی تفسیر لکھی ہے جس میں سے میں چند باتیں عرض کروں گا پہلی تفسیر تو یہ بیان فرمائی پہلا مطلب تو یہ بیان فرمایا کہ اتقو کہ اے ایمان والو تقوی اختیار کرو ہر معاملے میں اللہ رب العزت سے ڈرتے رہو اور ہر کام اللہ کے لیے کرو اور دوسرا مطلب یہ بیان فرمایا کہ اے زبان سے اقرار کرنے والو دل سے بھی اللہ رب العزت کا اقرار کر لو دل سے بھی اسلام کو مان لو دل سے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر لو تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم زبان سے اقرار کر رہے ہیں دل کے اندر ابھی بات پیوست نہیں ہوئی ہے اسی لیے اللہ رب العزت کا فرمان ہے کہ اے ایمان والو ایمان لے آؤ یعنی دل سے بھی اقرار کر لو دل سے تصدیق کر لو صرف کلمہ پڑھ لینے سے کام مکمل نہیں ہوتا ہے بلکہ کام کی شروعات ہوتی ہے کام کی ابتدا ہوتی ہے مسلمان کلمہ پڑھ کر اسلام کی حدود میں تو شامل ہو جاتا ہے اسلام کی حدوں میں داخل ہو جاتا ہے لیکن ایمان کامل پیدا کرنے کے لیے پکا اور سچا مسلمان بننے کے لیے اعمال صالحہ کو اختیار کرنا ضروری ہوتا ہے جب تک ایمان صالحہ یعنی اعمال صالحہ اختیار نہیں کریں گے جب تک آپ کو یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ آپ پکے اور سچے مسلمان ہیں اور پکے سچے مومن ہیں جب تک آپ کی زندگی میں یہ نہیں پتا چلے گا
जब तक कि आपकी जिंदगी में आमाल नहीं होंगे, आपके ईमान की अलामतें जाहिर नहीं होंगी, उस वक्त तक आपको कोई नहीं कह सकता है कि आप मुसलमान हैं। सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन की जिंदगियों में अमली ईमान था, यानी उन्होंने अमल से दिखा दिया था कि हम पक्के और सच्चे मुसलमान हैं। तो इसी को कहा जाता है इकरार बिल लिसानी व तस्दीक बिल कल्ब, कि जबान से इकरार करने के साथ साथ दिल से भी उस बात का इकरार कर लो, दिल से भी उसकी तस्दीक कर लो कि अल्लाह के हुक्मों को मानो और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पर चलो, अमल से दिखा दो कि हम मुसलमान हैं। एक वाकया याद आता है, वो वाकया सुनकर आप हैरान होंगे कि सिर्फ दो सहाबे इकराम के दुकान बना लेने की वजह से, दो सहाबे इकराम के दुकान खोल लेने की वजह से पूरा मुल्क मुसलमान हो गया। दो सहाबे इकराम थे, वो इंडोनेशिया गए, वहां पर जाकर उन्होंने दुकान खोली, कारोबार शुरू किया, और उनका मामूल यह था कि दिन में 5 मरतबा वो अपनी दुकान को बंद किया करते थे, यानी नमाजों में जाते थे, दुकान बंद करके जाते थे, उनका यह मामूल था, और जुमे के दिन छुट्टी किया करते थे। लेकिन इसके बावजूद उनकी दुकान के सामने लाइन लगी हुई होती थी, लोग उनका इंतजार करते थे कि कब दुकान खुले और कब हमें सामान मिले। लोग उन्हीं से सामान लेना पसंद किया करते थे, उनकी ईमानदारी की वजह से, उनके अच्छे अखलाक की वजह से, उनके रवैये की वजह से। उन्होंने जबान से कभी किसी से नहीं कहा कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा हैं, हमारी बात मान लो, बल्कि उन्होंने अमल करके दिखा दिया। इसीलिए कहा जाता है कि अमली तबलीग ज्यादा मुअस्सर होती है बनिस्बत जबानी तबलीग की, वो भी मुअस्सर होती है, लेकिन अमल से हमको जब गैर देखते हैं तो वो कहते हैं कि हाँ ये सच्चा और पक्का मुसलमान। हम तो मुसलमानों में जाते हैं कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने ये बयान किया है, ये हमारी बात सुन लो, या आप मस्जिद में आ गए, या हदीसें होती हैं, कुरान पाक की तिलावत भी कर ली आपने, या कोई अच्छी बात सुन ली। लेकिन गैर जो है वो तो आपसे मिलते नहीं है, ना आप उनसे मुलाकात करते हैं इसलिए कि हम उनको तबलीग करेंगे, या वो मस्जिद में आएंगे आपकी, वो तो आपका अमल देखते हैं कि आपका अमल क्या है, वो आपके अमल से मुतासिर होंगे। तो सहाबे इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन, दो सहाबे इकराम ने इंडोनेशिया में अपनी दुकान खोली और इसके नतीजे में पूरा मुल्क मुसलमान हो गया। तो दुकान बंद कर देते, लोगों की लाइन लगी रहती, लोग इंतजार करते कि वो कब आएंगे और दुकान खुलेगी कि हम सामान लेंगे। ऐसा ही सिलसिला चलता रहा। फिर लोगों ने पूछा कि तुम्हारा ये क्या मामला है कि दिन भर में 5 मरतबा दुकान बंद होती है और जुमे के दिन छुट्टी भी होती है, लेकिन इसके बावजूद लोग इंतजार करते हैं, सामान तुम्हीं से लेना पसंद करते हैं। ये उसूल आपने कहां से सीखे हैं, ये अखलाक आपने कहां से सीखे हैं, ये रवैया आपके अंदर कहां से आया है, आपकी जिंदगी में तब्दीली कहां से आई है। तो उन्होंने बताया कि हम सहाबे इकराम हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रसूल हैं, और हम उन्हीं के उसूलों पर काम किया करते हैं, जो हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया उसी पर हम जिंदगी गुजर और बसर करते हैं, उसी के मुताबिक हम अपनी जिंदगी ढालने की कोशिश करते हैं। जब उन्होंने ये कहा तो धीरे धीरे मुसलमान होते गए, मुसलमान बढ़ते गए, हत्ता नौबत ये आई कि उन दो सहाबे कराम की बरकत से पूरा मुल्क मुसलमान हो गया। तो उनकी जबान से जो बात निकलती थी वो उसको अमल करके दिखा देते थे, क्योंकि जबान से बात कहना तो बड़े आसान है, लेकिन उसको अमल से साबित कर देना यह बड़ा मुश्किल है। तो जबान और दिल में जब मुताबकत होती है, जबान की बात जो निकलती है वो दिल में उतर जाती है, तो उसका असर बहुत ज्यादा हुआ करता है, बहुत जल्दी हुआ करता है। तो आज मुसलमानों की क्या हालत है कि मुसलमान हम तो कहते हैं अपने आप को, लेकिन हमारे अंदर मुसलमानों वाले कोई गुण नहीं है, हमारे अंदर मुसलमानों वाली कोई आदतें नहीं है। हम मस्जिद के अंदर तो मुसलमान हैं, लेकिन जब बाहर जाते हैं तो धोखाधड़ी करते हैं। हम मस्जिद के अंदर तो मुसलमान हैं, बाहर जाते हैं तो झूठ बोलते हैं। हम मस्जिद में तो मुसलमान और ईमान वाले हैं, लेकिन जब बाहर जाते हैं तो धोखा देते हैं, शराब पीते हैं, जुआ खेलते हैं, वगैरह वगैरह। तो इस्लाम के अंदर सिर्फ ये मतलूब नहीं है कि हम मुसलमान रहो मस्जिद के अंदर,
अब मस्जिद के अंदर हो तब तो मुसलमान हो, आप ईमान वाले हैं, मुसलमान हैं, यहाँ कोई गलत बात नहीं बोल सकते हो, यहाँ झूठ नहीं बोल सकते हो, यहाँ गंदी बात जबान से नहीं निकाल सकते हो। तो यही मामला अगर हमारा मस्जिद के बाहर हो जाए तो गैर जब हमको देखें तो कहेंगे हाँ ये मुसलमान है, ये पक्का मुसलमान है, इसका दीन इस्लाम सच्चा है। आज हम अपने आप को मुसलमान जाहिर करते हैं, जरा हम अपनी आंखों से पूछें और गौर करें क्या हमने अपनी आंखों को मुसलमान बना लिया है। अगर वो आंखें गलत देखने से बाज हैं तो समझ लो कि हमने आंखों को मुसलमान बना लिया है, और अगर वो आंखें गलत देखती हैं, नामहरम पर पड़ती हैं तो समझ लो कि हमारे आंखें मुसलमान नहीं हैं। अगर हमारे कान गलत बात सुनने से बाज आ गए हैं तो समझ लो कि हमने अपने कानों को मुसलमान बना लिया है, और अगर वो कान गलत बात सुनते हैं, खिलाफ शरा बात सुनते हैं, गाने बजाने सुनते हैं तो समझ लो कि हमारे कान मुसलमान नहीं हुए हैं। हमारी जबान से अगर झूठ निकलता है, गीबत निकलती है तो समझ लो कि हमने अभी तक अपनी जबान को मुसलमान नहीं बनाया है, खाली हम ऊपर से मुसलमान हैं। हाँ, अगर जबान बाज आ जाती है झूठ बोलने से, जबान बाज आ जाती है चुगलखोरी से, जबान बाज आ जाती है झूठ बात बोलने से, समझ लो कि हमारी जबान मुसलमान हो गई। अगर हमारे हाथ से कोई महफूज नहीं है तो समझ लो कि हमने अपने हाथ को मुसलमान नहीं बनाया है। अगर हमारे पैर गलत जगह पे जाते हैं चलकर तो समझ लो कि हमारे पैर मुसलमान नहीं है। जरा गौर कीजिए अपने ऊपर, अपने गरेबान में झांके हम सब कि हम कहां तक मुसलमान हैं, हमारे हाथ मुसलमान है कि नहीं, हमारी जबान मुसलमान है कि नहीं, हमारी आंख मुसलमान है कि नहीं, हमारा हर हर अज्म मुसलमान है कि नहीं। अगर मुसलमान है तो ठीक है, अल्लाह का शुक्र अदा करो, और अगर मुसलमान नहीं है तो फिर हम अपने आप को कैसे पक्का और सच्चा मुसलमान कह सकते हैं। साहिब इकराम की जिंदगियों को खंगाल कर अगर देखा जाए तो हमें पता चलता है कि उनकी जबान से कम लोग मुतासिर हुए हैं और उनके आमाल से ज्यादा लोग मुतासिर हुए हैं। वो जहां गए तो उनके अमल को देखकर लोग मुसलमान हो गए, उनके अमल को देखकर लोग मुसलमान हो गए। आज हम जबान से दावा करते हैं लेकिन हमारे अमल ऐसे नहीं हैं कि हम दूसरे ये कह सकें कि हम सब पक्के और सच्चे मुसलमान हैं। तो इकरारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल कल्ब, कि जो हम जबान से बोलें, जो हमारी जबान कहे उसको हम अमल से जाहिर कर दें कि हाँ हमारी जबान और हमारा दिल एक जैसा है, कि हम जो जबान से कहते हैं वो हम दिल से भी करते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां वही अमल मकबूल है जो दिल के अंदर सिराज कर जाए, जो दिल के अंदर घर बना ले। अगर हम आप ऐसे कहते रहे कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, रसूलुल्लाह पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और दिल में उसकी तस्दीक नहीं है तो समझ लो कि उसका कोई एतबार नहीं है, क्योंकि ईमान कहते ही उसी को हैं जो बगैर देखे लाया जाए, जिस पर बगैर देखे ईमान लाया जाए। अगर हम किसी चीज को देखकर ईमान लाते हैं तो उसका फिर एतबार नहीं है, उसका कोई वो उस पर कोई अजर और सवाब नहीं मिलने वाला है। तो ईमान उसी को कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जो खबर हमको दे दी है उन पर बगैर सोचे समझे ईमान ले आए कि हाँ जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया वो सच है, हक है, बरहक है। एक वाकया याद आता है, किताबों में लिखा है, बात समझाने के लिए आसानी होगी, कि एक बादशाह था हारून रशीद, उसके जमाने में एक बुजुर्ग थे जिनका नाम था बहलुल दाना, वो बहुत ही बुजुर्ग थे, अल्लाह वाले थे। और ये जो हारून रशीद था ये भी बादशाह अच्छा था, इसकी बीवी जो थी वो भी बड़ी पारसा थी, नेक औरत थी। उसने अपने महल के अंदर ऐसी खादिमाएं मुतय्यन कर रखी थी हजारों की तादाद में, जो हर वक्त कुरान शरीफ पढ़ा करती थी, यानी 24 घंटे के अंदर ऐसा कोई वक्त नहीं होता था जिसके अंदर कुरान करीम की उस महल में तिलावत न की जा रही है। 24 घंटे के अंदर कुरान करीम की तिलावत होती रहती थी, बारी लगी हुई थी खादिमाओं। तो उनके जमाने में एक बुजुर्ग थे बहलुल दाना रहमतुल्लाह अलैह, वो कहीं जंगल में दरिया के किनारे बैठे हुए थे, रेत का घर बना रहे थे, मिट्टी का घर बना रहे थे। तो हारून रशीद अपनी बीवी के साथ गया घूमने के लिए दरिया के किनारे, वहां पहुंचा, देखा कि बहलुल दाना बैठे हुए हैं। पूछा कि क्या कर रहे हो? पहले सलाम किया, अस्सलाम वालेकुम, जवाब आया वालेकुम अस्सलाम,
बादशाह सलामत ने कहा क्या कर रहे हो? कहा कि मिट्टी का घर बना रहा, रेत का घर बना रहा। बादशाह सलामत ने कहा कि क्यों? तो बुजुर्ग ने कहा कि मैं इसलिए बना रहा हूं कि अगर ये घर कोई मुझसे खरीदेगा तो मैं उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करूंगा और अल्लाह तबारक व तआला हो सकता है कि मेरी दुआ कबूल फरमा ले, और मैं उसके लिए दुआ करूंगा कि अल्लाह जिसने मेरे इस घर को खरीदा है उसके लिए अल्लाह उसके लिए एक जन्नत में घर बना दे। तो बादशाह सलामत समझे कि ये तो बुजुर्ग है, मस्त आदमी है, ऐसे ही बस कह दिया है, आगे गुजर गए। फिर पीछे से उनकी बीवी जुबैदा खातून आई, उसने अर्ज किया अस्सलाम वालेकुम, कहा जवाब आया वालेकुम अस्सलाम, कहा कि बुजुर्ग आप क्या कर रहे हैं? उन्होंने फरमाया कि मिट्टी का घर बना रहा हूं, रेत का घर बना रहा हूं। तो बादशाह की बीवी ने कहा कि क्यों बना रहे हैं? तो कहा कि जो शख्स भी ये घर खरीदेगा मैं उसके लिए दुआ करूंगा कि अल्लाह उसके लिए जन्नत में एक घर बना दे। तो उस खातून ने कहा कि यह घर कितने का है? तो वहां उसने एक दीनार का है, उसने अपनी अपने पास से एक दीनार निकाला, उस बुजुर्ग को दे दिया और कहा हमारे लिए दुआ कर लो। वो चली गई, रात हुई, बादशाह सलामत सोए तो ख्वाब देखता है कि वो जन्नत के अंदर है, वो जन्नत के अंदर है, बड़े बड़े महलात बने हुए हैं, बागात हैं, नहरें जारी हैं। दूर से देखता है कि बहुत ऊंचा एक महल बना हुआ है और उस पर एक उसकी बीवी का नाम जुबैदा खातून लिखा हुआ है। उसने सोचा कि ये तो मेरी बीवी का घर है, जाके मैं देखता हूं कि कैसा महल है। जब वो उस तरफ बढ़ा और दरवाजे के अंदर दाखिल होने वाला था कि वहां दरबान खड़ा हुआ था, उसने रोक दिया और कहा ये तुम्हारा घर नहीं है। बादशाह ने कहा कि मेरी बीवी का घर है, मैं देख सकता हूं। उसने कहा कि यहाँ ये उसूल नहीं चलता है, जिसका यहाँ नाम लिखा हुआ होता है वही इसके अंदर दाखिल होता है। उसने पीछे धक्का दिया बादशाह को, बादशाह सलामत पीछे हटे और अचानक उनकी आंखें खुल गई। जब आंखें खुली तो अफसोस हुआ कि काश मैं भी एक दीनार के बदले में वो घर खरीद लेता और उस बुजुर्ग से कहता कि मेरे लिए भी दुआ करो तो मुझे भी जन्नत में एक महल मिल जाता। वो इसी बेचैनी में करवट बदलता रहा रात भर। जब सुबह हुई तो फिर घूमने के लिए गया और इस इरादे से गया कि आज भी अगर वो बुजुर्ग मिलेंगे तो मैं उनसे दुआ के लिए कहूंगा। जब वो पहुंचे तो तलाश किया, इधर उधर देखा कि बहुत दूर एक वो बुजुर्ग बैठे हुए हैं। उनके पास गया, सलाम मुसाफा हुआ और कहा कि आप मेरे लिए दुआ कर दें। वही फिर माजरा था कि वो घर बना रहे थे, कहा कितने में घर है? कहा एक दीनार में नहीं, कहा आज कितने का घर है? तो बुजुर्ग ने कहा ये जो मैं घर बना रहा हूं ये पूरी दुनिया की बादशाहत इसकी कीमत है। तो बादशाह ने कहा कि कल तो ये एक दीनार में आप बेच रहे थे और आप पूरी दुनिया की बादशाहत बता रहे हैं आज? तो कहा कि हाँ, कल बगैर देखे सौदा हुआ था, कल बिन देखे सौदा हो रहा था इसलिए इसकी कीमत सस्ती थी, और आज तुम देख कर आए हो अल्लाह के यहां से कि जन्नत कैसी होती है, जन्नत के महलात कैसे होते हैं, जन्नत की बागें कैसी होती हैं, जन्नत की नहरें कैसी होती हैं, तो अब इसकी कीमत बढ़ गई है, इसकी कीमत की कोई हद मुतय्यन नहीं है। तो यही ईमान, यही हाल हमारा और आपका है कि आज हम इस दुनिया के अंदर जिंदा हैं, आज हमारे लिए कीमत बहुत सस्ती है, जन्नत की कीमत बहुत सस्ती है कि आज ईमान ला करके आमाले सवालिया करके जन्नत में जा सकते हैं, लेकिन मरने के बाद जब हम वहां के हालात देख लेंगे तो हमारे लिए जन्नत बहुत ही महंगी हो जाएगी। इसीलिए कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि जब मुजरिमीन कयामत के दिन हाजिर होंगे और उनकी सजा का फैसला हो जाएगा तो वो क्या कहेंगे? कहेंगे कि काश मेरा कोई बेटा हो, मेरी कोई बीवी हो, मेरा खानदान हो, मैं सब कुछ कुर्बान कर दूं, दुनिया के अंदर जो कुछ भी मेरे पास है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझसे ले ले और अजाब हटा दे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से ऐलान होगा, कल्ला हरगिज नहीं, यहां ये नहीं चलता, बल्कि तुमको दुनिया में भेजा था कि तुम जन्नत बड़ी सस्ती थी, तुम जन्नत कमा लो दुनिया के अंदर रहकर, अब तुमने जन्नत को यहां देख लिया है, जहन्नम के अजाबों को देख लिया है, अब तुम्हारे लिए यहां कोई चारा नहीं है, अब यहां ये काम तुम्हारा चलने वाला नहीं है, इसीलिए हम तुमको दुनिया में हमने तुमको भेजा था कि तुम दुनिया के अंदर जाओ और आमाले सालिहा करके जन्नत कमा लो। तो कहने का मतलब यह है कि हम अल्लाह पर ईमान लाएं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएं, दिल के साथ भी और जबान के साथ भी, हमारा दिल जो कहे और हमारे आमाल वैसे ही जाहिर हों ताकि हमारे आमाल से लोग मुतासिर हों और हमको लोग समझे कि ये पक्के और सच्चे मुसलमान हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें दिल का भी ईमान वाला बना दे और जबान से भी ईमान वाला बना दे। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जिन लोगों ने सुन्नतें ना पढ़ी वो सुन्नतें अदा कर लें।